पहले तो दोस्तों ये क्या बनाता है कुछ पता नहीं चलता, लेकिन लास्ट में एक ऐसी पेंटिंग बनकर तैयार होती है जिसे देखकर मैं हैरान रह गया। सबसे पहले तो ये एक पेंट के कलर को बिखेर देता है और गोल गोल कुछ बनाने लगता है। यहाँ तक भी कुछ समझ में नहीं आता है, फिर जो पेंटिंग बनकर तैयार होती है उसे देखकर तो आप भी हैरान हो जाओगे। तो पेंटिंग देखने से पहले अगर आप भी इंडिया से हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों पेंटिंग बनकर तैयार हो गई है, तो पेंटिंग कैसे बनी है कमेंट कर जरूर बताना।